title is Bhool Na Paoge, and we are releasing it today, having a good launch for the same. ये एल्बम टोटली छः गानों का बना पड़ा है एंड इसमें 4 डुएट्स है और 2 गजल्स है, 1 ईच ऑफ मी एंड अनुज। हमने सुना है कि आपने बॉलीवुड में इससे पहले भी कई बार प्ले बैक किया हुआ है, तो जरा अपने ऑडियंस को बताइए कि आपने किस किस सिंगर के साथ में पहले गाने गाए। वेल, मेरा फर्स्ट एल्बम मरहम था जो आई थिंक नियरली 1 ईयर बैक रिलीज हुआ था। उसके बाद मुझे ऑफर्स आए थे फिल्म्स में गाने के लिए एंड सो फार आई हैव सम विद कपल ऑफ गुड प्ले बैक सिंगर्स लाइक रिसेंटली आई मस्ट से सुरेश वाडकर जी एंड देन अमन तिरखा, देव नेगी, शाहिद माल्या जी एज वेल एज जस्ट टू नेम अ फ्यू। यू नो, आप पेशे से डॉक्टर हो, गाने का शौक आपको कब, कहाँ, कैसे लगा? कम से Music is in my genes, I must say. My grandmother, it comes from my grandmother, my mom, they were all classically trained singers. I had a passion for music, but I never got a chance to learn it. But when my parents used to learn music, I've been listening to it, and that's how it's gone into my ears. Over the years, after my education and my profession, it's very stressful. My friends were singing, I started my singing with my friends. And that's how I came into this profession, and I really enjoy it. And I just considered this as a luck factor, you know. And the transition from singing with my friends to Bollywood was very smooth for me, just because I think previously mentioned by some music directors, like my tone of voice was different. They wanted to try it, and that's why I got an offer. You're a successful doctor. So why are you interested in singing like this? Singing, I think whether you're a doctor or an engineer, whatever profession you are in, I think music is loved throughout the world, you know, by everybody. It's like a meditation, and it keeps you away from all the stress and strains of life, you know. And I have seen that even doctors and scientists who are like day and night working, they have some hobby which is related to music, may it be harmonium or tabla or piano or singing, you know. So something which relieves your stress and it acts like a meditation for us is really beautiful, you know, to keep us healthy and happy. How is the experience with Anup Jalopaji? Oh, it's wonderful actually. He is such a wonderful human being, very kind person, very soft-spoken, and he makes you feel very comfortable. Even though he is very well-known bhajan samrat, a ghazal singer, and very strong in his music, but I got to learn a lot from him, a lot of encouragements, and he made me, my nervousness was to think that he got rid of me and I could perform quite well. So it was a wonderful experience to work with him. As a human being, I will say that he is one of the best. And about your cameraman, director Ashok Mehta, how is his person? These people are really awesome. I have really enjoyed working with entire team of mine, as well as the director, the music director. They're just awesome, I must say. I really thank them, and I really want that I will be working with them again, you know. I have no words to express my gratitude and my heartfelt thanks to them, the way they have worked without an itch, without and with a lot of patience. Humko pata bhi nahi chala ki itna bada kaam itne jaldi itne acche se ho gaya, you know. Hats off to Ashok Mehta ji, who's the director, the music director, and the entire team, you know. It was so smooth and very successful. How is the first experience of your album, this ghazal? So this is my first ghazal album, and I must say bahut acha experience raha, you know. And we are coming into a series of ghazal albums. This is the first of them. आगे फ्यूचर की क्या प्लानिंग है? सिंगिंग में हिंदुस्तान में रहोगे या वापस ऑस्ट्रेलिया जाके डॉक्टरी करोगे? So, I want to be in my profession, but I think this is the third time I'm coming in this year in the span of 3 months. और हम जब भी रिकॉर्डिंग के ऑफर्स आते हैं, हम आते हैं यहाँ पे. I have gone part time in my profession so that I can pursue my hobby of singing. Worked all my life in my field as a scientist and a doctor, but I think music is something which I would like to take forward and stay on it. भगवान ने आपको इतना खूबसूरत बनाया है, इतना खूबसूरत बनाया है, तो कभी एक्टिंग करने का ख्याल नहीं आया आपके दिमाग में? क्योंकि गाने तो कर ही लिए हैं. एक्टिंग करने का ख्याल, गाने का भी ख्याल नहीं आया था कभी. बट
ऑफर मिलेगी तो आप एक्टिंग करना पसंद करोगे? Because acting is as well in my genes. My parents were into direction and acting. Some family members are into it. So if I definitely have it. What is your future plan? Future plan is like to work in my profession part time to pursue my singing over here. I have got an offer for a couple of puzzle series with different people as well as Anup Jalota ji, some fusion. So I have to make sure that everything is completed as per the requirement of the music directors and also I will be pursuing it definitely. इसमें छह गजल है, छह की छह गजल अपने अपने मुड़के है, बहुत बेहतरीन है। कल को अगर आपको हिंदुस्तान में प्रोग्राम की अगर ऑफर आई तो क्या आप अनुज जी के साथ में प्रोग्राम करना पसंद करोगी? थैंक यू। ये रिकॉर्डिंग करके रिलीज करके एल्बम को जब ऑस्ट्रेलिया चली जाएंगी तो फिर मेरा कहना है कि बुलाना पाओगे। इनके साथ में आपने छह गाने किए हैं और माशाल्लाह इसका प्रिपरेशन बहुत बहुत खूबसूरत हुआ है और गाने के बोल भी बहुत बेहतरीन है, म्यूजिक भी बहुत अच्छा है। तो इस टोटली पैकेज के बारे में आप क्या कहना चाहोगे आपके डायरेक्टर के लिए? ऐसे एल्बम कहाँ बनते हैं कि उसकी जो सिंगर है वो खुद ही एक एक्ट्रेस लग रही है, कहाँ है ऐसा? तो यहाँ तो कोई मॉडल लेने की जरूरत ही नहीं है, खुद ही जितने गाने हैं सब गाने पिक्चराइज करके बहुत अच्छा लगा। एक और खास बात बताना चाहता हूँ जो रीना जी को भी पता नहीं है कि हमारी और रीना जी की एक बहुत सिमिलरिटी है, ये है कि मेरे नाम के आगे भी टी ए आता है और इनके नाम के बाद भी टी ए आता है, रीना मेहता अनूप जलोटा। टाटा हो जाता है तो ये सोचना बहुत जरूरी है कि तुम लोग को मिलना ही था उतना नहीं था। इसमें इतने गाने हैं, किस अंदाज के गाने हैं आपके हिसाब से? मैडम से तो पूछ रहे रोमांटिक गजल्स और ट्रेजेडी गजल पैथोस की गजल वो सब मिला के ये एल्बम बना है जिसमें सोलो भी हैं ड्यूएट भी हैं और मैं समझता हूँ कि हर गाना एक अलग स्टाइल को लेकर चलता है, अलग अंदाज को लेकर चलता है, जो सुनेगा बार बार सुनेगा और उसको भी यही कहेंगे कि पुराना पाओ। चेंज तो आता रहेगा, बेल बॉटम से अंदर से पेंट करते ना कितनी चौड़ी बेल बॉटम, फिर उसके बाद वो चल गई नॉर्मल आ गई, तो ऐसे ही ये सब चला जाएगा फिर नॉर्मल वे चला जाएगा, नॉर्मल होता रहेगा। आपका सबसे फेवरेट सॉन्ग गाने देखा जाए तो थोड़ा हाथ नीचे करना सर। एक्चुअली मैं दिल से बोलना चाहता हूँ कि आपने और रीना जी ने मेरे जो शब्द और संगीत रूपी शरीर था उसमें जान डाला है और हम तो बचपन से सुनते आ रहे हैं तो ज़्यादा कुछ बोलने की ज़रूरत ही नहीं, ऑडियंस कुछ जज करेगी, बट मतलब वर्डलेस मैं कुछ बोल नहीं सकता, इतना आनंद आया और आप लोगों ने जो गाया है उस कम्पोजिशन और लिरिक्स को जाना है। जब आपको मालूम पड़ा कि अनूप सर और मैम गाने वाले, क्या रिएक्शन थे? नहीं एक्चुअली फर्स्ट टाइम मैंने मैम को एक स्टूडियो में करते हुए देखा, मेरे तो मेरे बच्चे टोन मुझे डिफरेंट लगा, इनकी वॉइस टेक्सचर अलग लगा, तो उन लोगों ने बेसिकली मैंने इनको बोला कि कैसा ऐसा करते हैं क्योंकि असल बहुत दिन हो गए आए नहीं है मार्केट में और जितने ऑडियंस हैं हमसे पूछते रहते हैं कि आप लोग डिफरेंट डिफरेंट टाइप के सॉन्ग बनाते रहते हैं लेकिन असल क्यों नहीं करते। मैंने मैम को बताया तो बात ठीक है, फिर हम लोग बैठ के पूरा एक सिचुएशन तैयार किया कि किस टाइप के सॉन्ग होने चाहिए, क्या क्या होने चाहिए, फिर तैयार करने के बाद मैं सर के पास गया और सर ने भी तवज्जो दी और बड़े दिल से गाए, तो स्पेशल थैंक्स फॉर हिम सब। मैं ये कहना चाहूँगा कि मुझे ये बहुत टैलेंट है, अच्छा काम करते हैं
और इन्हीं गानों को जब मीना जी ने गाया तो खूबसूरत चीज़ बन के बाहर आई। हम दोनों ने जो मिलकर प्रयास किया विश्वास फाइनली सर आप लोग अरविंद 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 प्राइस कम होना बहुत जरूरी है अरविंद उसके बढ़ने से बाकी चीज़ों की भी जो प्राइस होती है वो बढ़ जाती है। तो अगर महंगाई कम होती है पेट्रोल डीजल का प्राइस इतनी जल्दी मिलने लगा अरविंद 10 मिनट हुआ डालती है अरविंद अशोक जी थोड़ा क्लोज तीन से चार जल्दी सिर्फ ऑडियो अरविंद अभी आप समझ सकते हैं वीडियो कितना कितना ऑडियो में इतना हाँ तो मुझे लगता है कि रीना जी को फिर इंडिया में रोक लेना चाहिए फिर इतना जाना आना थोड़ा पॉसिबल पॉसिबल तो यही रोक लें फिर इतना तो पड़ेगा पति को अगर इनसे मिलना हो तो यहाँ आ जाए हाँ जैसे इनका भी जाना जाना और ही चले जाए हाँ रोक लेंगे मिलने के लिए हमारे देश में ही नहीं देश विदेश तक में हमारे देश का नाम बहुत ही उजागर कर चुके हैं और बहुत ही अच्छे से गाते आए हैं युगों युगों से जो कि हमारे ही नहीं हमारे पिता की उम्र के भी जो लोग हैं वो भी और हम भी आज तक इनके फैन हैं। तो मैं चाहूंगा इनके लिए एक बार जोरदार तालियां हो जाए सभी लोगों की। और हमारे बीच से आई हुई हैं वेल मैं आपको बताना चाहूंगा ऑस्ट्रेलिया से आए हैं इसका मतलब ये नहीं कि इंडियन नहीं है इंडियन दिल है इनका इंडियन ही गाती हैं और बहुत ही अच्छी गायिका हैं जिनका आज एल्बम रिलीज है। तो मैं चाहूंगा इनके लिए भी एक बार जोरदार तालियां हो जाए सभी लोगों की। वेल मैं हमारी पूरी टीम से आपका कुछ देर बाद में इंट्रोडक्शन कराना चाहूंगा उससे पहले मैं चाहूंगा कि जो हमारे सॉन्ग्स हैं एल्बम सॉन्ग्स आज हमने यहाँ पर 6 सॉन्ग तैयार किए हैं तो मैं चाहूंगा सबसे पहले हम वो सभी सॉन्ग्स को स्क्रीन पर देख लें। सोनम जी दो शब्द कहना चाहते हैं अपने दिल की बात हम सभी से। तलत अजीज साहब नंदास उपेंद्र मिताली जगजीत सिंह हम लोग सब पिछले 40 साल से साथ में काम कर रहे हैं गा रहे हैं और शायद इसीलिए वो अब तक लोग सुन रहे हैं क्योंकि आज भी अगर हम कुछ भी गाते हैं तो उसमें भी उतनी ही शिद्दत है उतना ही इन्वॉल्वमेंट है जितना 40 साल पहले हुआ करता था। उसमें कहीं हमने कोई कमी लाने की कभी कोशिश नहीं की है पूरा इन्वॉल्व होकर हम काम करते हैं क्योंकि इस एल्बम को तलत अजीज साहब आके रिलीज करें और इसके बाद एक एल्बम ऐसा बने जिसमें रीना जी मैं और तलत अजीज साहब तीनों उसमें गाएं। तो मैंने वो इनकी फरमाइश तलत जी तक रख दी है अब आगे देखते क्या होता है लेकिन एक बार जोरदार तालियां इस अच्छी ख्वाहिश के लिए लाए हैं और मैं उनको शुक्रिया अदा करना चाहता हूं। अशोक मेहता जी आइए उमेश जी आइए अशोक मेहता जी जिन्होंने एक बार जोरदार तालियां जाए दोनों के लिए और हमारी पूरी टीम के लिए। तो इन्होंने बहुत जर्नलिस्ट राजू कारिया जी ने किया है जोरदार तालियां। राजू कारिया जी यहाँ है आज उनका जन्मदिन भी है तो हैप्पी बर्थडे टू राजू कारिया लाइट मत बंद कर साउंड के साथ खाते पीते मौज करा के इस एल्बम को रिकॉर्ड करने में रीना जी ने जो महसूस किया है वो अपनी बात यहाँ जरूर रखें। ये वैसे तो डॉक्टर हैं मरीजों का इलाज करती हैं लेकिन अपना गाना सुना के लोगों को मरीज बना देती हैं लोग इनके दीवाने हो जाते हैं। Ji, who's directed it wonderfully and who's behind the entire scene. Of course, my music director who's done a wonderful job and together I really enjoyed working with him. My special thanks goes to Anup Jalota Ji who made this entire event flow very smoothly
and his cooperation and encouragement, because initially I was really scared to sing with him, you know, to be honest, but his encouragement and the way, the personality that he is, very soothing, you know. So the entire event went very smoothly. I would also request one person to come here besides us is Amir Sheikh, please. He is the person behind our songs, who has done the mastering and mixing. And I would like to say that without him, it wouldn't be possible. Please, Amir, record here. So they say that I'm a scientist, I'm a doctor, but when I was in Australia and he was in India, but I really had good sessions with him all night, being awake for corrections. Thank you so much. And बहुत अच्छा था ये एल्बम. इसके लिरिक्स जो बने हैं बहुत अच्छे थे. इनफैक्ट माई सेल्फ एंड उमेश जी, वी सैट टुगेदर, जो नए अच्छे लगते थे हम उसको कट पेस्ट कर देते थे, यू नो. इवन अनूप जलोटा जी ने हमारी एक लाइन बदल दी थी. हम उन्हें, वो मुझे गाने आता ही नहीं था, बिकॉज हम जो गा रहे थे वो कुछ और था, बट देन आई गॉट देयर. So it's a team effort. It was beautiful. The concept was beautiful. It is beautiful. Bhool na paoge. Ye jo album ka naam hai, ye last mein, thanks to Amir, jisne jo last song bana ke, he just named it, you know, randomly. And that's how the name came in for, because it suited our theme. And I hope that this title will be such that definitely bhool na paoge. You know, the songs are so wonderful. I thank everybody. Thank you so much. तो यहाँ आकर मैं रीना जी से अभी पहली बार मुलाकात हुई है, और अभी पता लगा कि आप डॉक्टर हैं. यू वर्क इन जेनोम ट्रैकिंग, जेनेटिक्स. तो ये बड़ी बात है कि फ्रॉम द वर्ल्ड ऑफ टेलोमेयर्स, क्रोमोसोम्स, टू द वर्ल्ड ऑफ म्यूजिक, वहाँ से आप ये सफर तय कर रही हैं. आई विश यू ऑल द बेस्ट. एंड सुर में गाती हैं तो और करते रहिए मेहनत, इंशाल्लाह और भी अच्छा. और आपके साथ तो इतने अच्छे बड़े फनकार ने गाया है, तो इट्स अ रियली अ बिग स्टेप फॉरवर्ड. तो विश ऑल द बेस्ट. आप सब महानुभावों का, दोस्तों का आभार. सबसे पहले मैं तलत अजीज सर को बहुत बहुत धन्यवाद कहना चाहूँगा कि अपने अमूल्य समय निकाल के और हमारे इस ओकेजन को और स्पेशल बनाया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद. और अनूप सर के लिए तो जितना कहूँ कम है, विकास जी इन्होंने गाया तो गाया ही है, एक गुरु और मार्गदर्शक की तरह हमारे सभी रास्तों को भी रोशन किया है इन्होंने. जहाँ भी कभी मुझे कोई प्रॉब्लम आई उसमें इन्होंने बहुत ही दिल से सहयोग किया, तो मैं आभार प्रकट करता हूँ. और बाकी वीडियो में अशोक जी ने बहुत ही अच्छा, पूरी टीम हमारी काम की है, और मेरे दोस्त आमिर शेख जी ने बहुत अच्छा मिक्सिंग मास्टरिंग की है. ओवरऑल बहुत अच्छा एक गुलदस्ता हमने पेश किया है आप सबके सामने, और आशा है कि ये बहुत अच्छा लगेगा आप लोगों को और पसंद भी आएगा. आगे हम आप सबके आशीर्वाद से इसी तरह से करते रहेंगे और आप सबके बीच कुछ न कुछ अच्छी चीज़ें देते रहेंगे. धन्यवाद सभी आए हुए दोस्तों को. जब हम लोगों ने गाना शूट किया तो और बहुत मज़ा आया, हम लोगों ने बहुत इंजॉय किया. लोग शूटिंग में इंजॉय नहीं करते हैं, लेकिन हम लोगों ने शूट करते समय भी इंजॉय किया. रीना जी ने भी बहुत अच्छा काम किया है. हमारे मिक्सर, जिनके बारे में बहुत लेट मुझे पता चला, बहुत बाद में पता चला, तो उनका भी वेरी वेरी थैंक्स. उन्होंने गाना बहुत अच्छा मिक्सिंग किया. एंड हमारे इंटायर टीम, जो सब लोगों ने बहुत अच्छा मेहनत किया है, बहुत ही ज़्यादा मेहनत किया है, और एंटायर टीम की वजह से मैं हूँ. अगर हमारे एंटायर टीम नहीं है तो मैं नहीं. थैंक यू. उन्होंने देखा, उनके लोगों ने पसंद किया, और इतनी जल्दी तैयार कर दिया काम. आज उन्होंने शायद ऑडियो उसका नेट पे भी डाल दिया है, बहुत लोग उसको देख रहे हैं, और बहुत जल्दी वीडियो भी डाल दिया जाएगा, ये भी देखेंगे, परसों से वीडियो आ जाएगा. तो जी म्यूज़िक को हम बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं. जी म्यूजिक तक हम पहुंचे जतिन सेठी, जो हमारे दोस्त हैं, उनके माध्यम से उनको भी एक बार शुक्रिया अदा करते हैं.